हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज़ मोहम्मद आलम एसएमबी कायद आज़म हायर सेकेंडरी स्कूल। टुडे आई डिलीवर लेक्चर अबाउट द बायोलॉजी क्लास 9th सब्जेक्ट बायो चैप्टर नंबर 1 इंट्रोडक्शन ऑफ बायोलॉजी। टुडे इज़ द टॉपिक इज़ बायोलॉजिकल मेथड। बिफोर द स्टार्टिंग ऑफ द लेक्चर I explain what is biological method. Basically, biological method is a process through we solve the difficult problem is called biological method. And the other definition is that series of step to collect information or solve problem is called biological method. Biological method depend upon the following steps. Number 1, observation. Number 2, hypothesis. Number 3, experimentation. Number 4, deduction. Number 5, result. And last number 6 is theory. These are the steps of biological problem, and these steps are solved main difficult problem of biology or any other subject. Through this methods we easily solve difficulties of organisms and take a result very well. So now we start the first step of the biological method is that observation. Observation observation when we explain in general, an observation represent the measurement of some attribute. Of some things at particular time and place. Basically, observation can be gathering using sensor. When we observe any things, first of all we are thinking. This thinking depend upon the our sense. How many senses? There are 5 senses. Number 1, sense of smell, sense of hearing, sense of touch, sense of taste. These are the sense organs. Through these sense organs we observe any living organisms, any things, and perfectly we attribute some things in particular time and in particular place. Observation further divide into 2 parts. One is observation is quantitative or second qualitative. Quantitative means we measurable accurate thing. We measurable accurate things. जैसे कि हम एक चीज़ को सही तरीके से accurate करते हैं, measurement करते हैं, जो सारी दुनिया में एक ही नाप तौर पे इस्तेमाल किया जाता है. जैसे 1 liter of milk, 1 liter of oil, 1 liter of ghee. This is accurate measurement. So we observe any things in accurate point of view. This is a quantitative observation. And second is a qualitative observation. Qualitative observation means not measure accurate point of view, not measure accurate able, because it is a qualitative. For example, smell. स्मेल को हम एक्यूरेट ऑब्जर्व नहीं कर सकते, ठीक है.
इट मीन्स ऑब्जर्वेशन फर्दर डिवाइड इन टू पार्ट्स, क्वांटिटेटिव एंड क्वालिटेटिव. नाउ सेकंड स्टेप इज हाइपोथेसिस. व्हाट इज हाइपोथेसिस? एन इंटेलिजेंट गैस इज कॉल्ड हाइपोथेसिस. एग्जाम्पल, प्लाज्मोडियम इज द काज ऑफ मलेरिया. प्लाज्मोडियम इज द काज ऑफ मलेरिया. इट मीन्स मलेरिया डिजीज स्प्रेड ड्यू टू द प्लाज्मोडियम. इट मे बी ट्रू आर फॉल्स, बट थ्रू द हाइपोथेसिस 100% नॉट बट 90% इज ट्रू डैट द प्लाज्मोडियम इज द ऑफ caused by malaria. Their hypothesis depend upon further two step: deductive hypothesis, inductive hypothesis. Deductive hypothesis means hypothesis general to specific. यानि एक general आम चीज को एक स्पेसिफिक वे में ले आता है. फॉर एग्जाम्पल, ऑल बर्ड्स हैव अ फीदर बट स्पैरो हैज अ विंग्स. ऑल बर्ड्स हैव फीदर्स बट स्पैरो हैज विंग्स. इट मीन्स जो भी बर्ड्स है उनको फीदर्स है, उनमें से एक मखसूस किसको पॉइंट ऑफ किया? स्पैरो. स्पैरो को क्या है? विंग्स है. तो इसको जनरल टू स्पेसिफिक में कन्वर्ट किया, इट मीन्स डिडक्टिव हाइपोथेसिस है. एंड सेकंड इज अ इंडक्टिव हाइपोथेसिस, मीन्स स्पेसिफिक टू जनरल. फॉर एग्जांपल, स्पैरो हैज विंग्स. स्पैरोज हैज विंग्स. स्पैरोज हैव विंग बट अदर्स बर्ड्स हैव फीदर्स. दिस इज अ इंडक्टिव रीजनिंग. नंबर थर्ड, डिडक्शन. थर्ड स्टेप इज डिडक्शन. डिडक्शन मीन्स किसी चीज को कम करना. डिडक्शन आर द लॉजिकल कॉन्सिक्वेंस ऑफ हाइपोथेसिस. ये एक हाइपोथेसिस का लॉजिकल कॉन्सिक्वेंस है, कॉन्सिक्वेंस है. फ्रॉम दिस पर्पज अ हाइपोथेसिस इज टेकन एज अ ट्रू एंड एक्सपेक्टेड रिजल्ट. What is experiment? Experiment are connected to the test, the deduction to find out whether or not the hypothesis is correct. For this purpose, scientists perform two types of test. Experiment हम ऐसे explain करेंगे कि जब भी हम किसी चीज़ पर ऑब्जर्व करते हैं, उसको ऑब्जर्व करके फिर उन्हें डिटेक्ट किया जाता है. वो दोनों चीज़ें जो डिपेंड करती है, वो हाइपोथेसिस के पे डिपेंड करती है कि हाइपोथेसिस कितना करेक्ट है या गलत है. इस बुनियाद पे साइंटिस्ट ने परफॉर्म किए, दो टेस्ट परफॉर्म किए. नंबर वन, कंट्रोल ग्रुप एंड एक्सपेरिमेंटल ग्रुप. कंट्रोल ग्रुप, ग्रुप ऑफ हेल्दी पर्सन, यानी कंट्रोल ग्रुप के अंदर हेल्दी पर्सन, जो सेहताब हेल्दी पर्सन पीपल थे वो इंक्लूड किए गए. एंड नंबर सेकंड, एक्सपेरिमेंटल ग्रुप, मलेरियल पेशेंट, यानि वो पेशेंट इंक्लूड किए गए, शामिल किए गए जिस
में मलेरिया डिजीज़ प्रेजेंट थी. इन ऑर्डर टू फाइंड आउट रियल काज ऑफ मलेरिया बोथ ग्रुप वर कीप्ड इन आइडेंटिकल कंडीशन. द साइंटिस्ट एग्जामाइंड द ब्लड ऑफ अबाउट 100 मलेरियल पेशेंट्स एंड आल्सो एग्जामाइंड द ब्लड ऑफ 100 हेल्दी पर्सन. तो जब टेस्ट किया तो उसमें साइंटिस्ट ने एग्जामाइंड किया कि 100 जो हेल्दी पर्सन थे और 100 मलेरियल पेशेंट्स थे, उस दोनों ग्रुप के अंदर एग्जामाइंड किया कि कौन सी चीज़ की वजह से ये कॉज्ड हो रही है. ठीक है, नंबर 5 रिजल्ट. इट वॉज प्रूव्ड फ्रॉम अबो एक्सपेरिमेंट डैट मलेरिया पेशेंट हैड अ प्लाज्मोडियम. दीज रिजल्ट वेरीफाइड द हाइपोथेसिस डैट प्लाज्मोडियम इज द कॉज ऑफ मलेरिया. ऊपर एक्सपेरिमेंट से हमें यह वाजह हुआ, नतीजा मिला, रिजल्ट मिला और प्रूव्ड हुआ कि जो मलेरिया पेशेंट थे उनके अंदर प्लाज्मोडियम प्रेजेंट था और वही सबब बन रहे थे मलेरिया का. ठीक है, नंबर 6 थ्योरी. द बायोलॉजिकल मेथड इज अ थ्योरी. द थ्योरी इज द लास्ट स्टेप. व्हाट इज थ्योरी? एन आइडिया आर सेट ऑफ आइडियाज डैट इज एक्सप्लेन डैट इज टू ट्राई टू एक्सप्लेन फैक्ट और इवेंट इज कॉल्ड थ्योरी. बेसिकली थ्योरी डिपेंड अपॉन द हाइपोथेसिस डिडक्शन. फॉर एग्जाम्पल द सेल थ्योरी एंड डार्विन थ्योरी. ओके गाइस, फर्दर आई डिलीवर इन अदर लेक्चर ऑफ 9th क्लास चैप्टर 1st चैप्टर.